फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ये वाइल्डक्राफ्ट का शूज़ है। इसका अंदर का पार्ट ख़राब हो गया था, जो हमने डाल के इसको पेस्ट कर दिया वापस से टाइट एकदम, और इसका आप फाइनल रिजल्ट जल्दी देख सकते हो। और ये इसको हमने अब नया बना दिया है पूरी तरीके से, आप देख सकते हो। पूरा इसको ब्रांड न्यू करके हमने दे दिया है कस्टमर को ओनली कुछ पैसे में। जैसे कस्टमर को ज़रूरत है आपको काम करवाने के लिए संपर्क करें। यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।